Good afternoon, children. You are welcome in my English class. Today we will read about the poem From the Passing of Arthur. From the Passing of Arthur is composed by Alfred Lord Tennyson. He was the poet of a time when there was the mighty religion in the whole universe. Alfred Lord Tennyson was born at Somersby in Lincolnshire, England, in 1809. He was educated at Trinity College, Cambridge, at Cambridge he came into the contact with a very promising and brilliant classmate, Arthur Henry Hallam, who became the subject of the poet's most famous elegy in memoriam. The early death of Arthur was a terrible blow to him. This poem is the longer poem, Martyr D. Arthur, which is the closing book of Adventures of the King. King Arthur is going to his three queens, to his journey with his three queens. And in this poem, the poet has described about the King Arthur. King Arthur was very old and he was also wounded in the battle. So he was going for the treatment as well as for the recovery after. There were three queens, and in the company of the three queens the king was going. He was departing from his people. And most beloved night watch, Bedivere, he was very much sorry at the departure of the king, and he was being very sorry at his departing time. King Arthur saw the miserable condition of the Bedivere and he consoled him. He gave him the knowledge of the changing. He told that changing is the process of the law and everything of the nature had to be changed. Nothing is permanent in this world. Everything had to be changed by getting the new place and time. So it was the time of the king to go away from the kingdom and everybody had to be in peace, so that at the time of his death king may die very peacefully. It is the instruction of the king for the Bedivere, because he was being hopeless at the departure of the king. And in this poem, King Arthur has given the moral teaching to Bedivere about the reality of this world and about the rule of the nature. The old order change giving place to new in due course of time. That is the law of the nature. He requested him to pray to God. Not only this, after that the King Arthur suggested Bedivere to pray God for his recovery. He says, wherever king might live, it never mind for them, but every people who loved him have to pray for the good health of the king, because there is a strong power in the prayer and everything can be done by the power of prayer. And so every human being has to join the hands for praying the God. He believes that prayer does miracles. God is the ruler of the world and can do anything he likes. Means the poet is giving the suggestion to the readers that God is omniscient, omnipotent and omnipresent. He can do everything. So the only one thing for the human beings is to pray in the feet of the God, so that he can do better for us. And this poem is the moral teaching of the King Arthur for the king, for the knight
answered Arthur from the barge. The old order change building place to new. I got fulfilled sentence in many ways. And slowly answered Arthur from the bench. King Arthur was very old and he was also wounded in a battle. So he needed the treatment. In this condition he was going for the recovery of his health in the company of his three queens. When the king was near about to depart from the kingdom at that time, there were many persons on the seashore and they were saying the farewell to the king. But king found that his beloved knight, whose name was Bedivere, was being hopeless and looking so sorry at this. King consoled him and told such things by which he may understand the reality of this world and may live peacefully, because the changing is the process of the law and everything I have to change by getting the place and time. So children, first of all you have to see the Hindi of this stanza. I slowly answered Arthur from the ferry. Ferry means small boat. King Arthur जो है अपनी छोटी सी नौका में बैठे हुए हैं, जिसमें वो है उनकी तीन रानियां हैं और वो जो है अपने स्वास्थ्य की रिकवरी के लिए जा रहे हैं. वो जो उनका स्वास्थ्य गड़बड़ हो गया है इसलिए इस राज्य को छोड़ करके जा रहे हैं. उनके जाने से सारे लोग दुखी, क्योंकि उन्होंने बहुत लंबे समय तक शासन किया था और अपने समय के एक अच्छे राजा थे. इसलिए राजा के जाने से सभी लोग दुखी हैं और उनका एक बहुत ही प्रिय नाइट है, सामंत है, जिसका नाम बेडिवेयर है. वो जो है उनके जाने से बहुत अधीर हो जाता है और वो सोच नहीं पाता है कि मैं राजा के ना रहने पर मैं कैसे रह सकूंगा, ये सोच करके परेशान हो जाता है. तो उसकी दशा को देख करके राजा ने नाव में पैर रखते हुए नाव में बैठे हुए थे और नाव में बैठे बैठे ही वो बेडिवेयर को जो है बेडिवेयर को अपना मैसेज देते हैं, अपना संदेश देते हैं. क्या कहते हैं, स्लोली आंसर आर्थर फ्रॉम द मैरे. इट मीन्स किंग आर्थर जो है वो अपनी छोटी सी नौका में बैठे हैं और अपनी यात्रा को स्टार्ट करने वाले हैं. लेकिन जब उन्होंने देखा कि बेडिवेयर उनके जाने से रो रहा है, दुखी है, तो ऐसे में उन्होंने जो है बेडिवेयर को, जो उनका नाइट था, सामंत था, उसको समझाते हुए कहते हैं आई स्लोली आंसर आर्थर फ्रॉम द मैरे. यानी छोटी सी नौका में बैठे हुए किंग आर्थर स्लोली आंसर, बहुत धीरे से बोलते हैं, बहुत धीरे से उत्तर देते हैं कि तुम लोग जो है राजा के जाने से दुखी ना हो. और किस तरह से उनको समझाते हैं, क्या बताते हैं, कहते हैं द ओल्ड ऑर्डर चेंज हीलिंग प्लेस टू न्यू. ओल्ड ऑर्डर कहते हैं कि जितने भी पुराने नियम और कानून होते हैं, चेंज माने परिवर्तित हो जाते हैं, सभी पुराने नियम और कानून जो है वो परिवर्तित हो जाते हैं हीलिंग प्लेस टू न्यू, नए स्थान पर. नया स्थान पाने के बाद पुराने नियम और कानून बदल जाते हैं. मीन्स चेंजिंग इन द प्रोसेस ऑफ द एंड एवरीथिंग हैव टू बी चेंज्ड बाय गेटिंग द न्यू प्लेस एंड टाइम. यानी परिवर्तन जो है प्रकृति का शासक नियम है, ये जो है समय और स्थान पा करके परिवर्तित हो जाता है. तो आज यही प्रक्रिया जो है किंग बेडिवेयर के साथ लागू हो रही है. अब वो भी जो है अपने राज्य को छोड़कर के जा रहे हैं, जिस राज्य पर उन्होंने इतने दिन तक शासन किया, लोगों को संतुष्ट रखा, प्रजा उनका बहुत सम्मान करती थी. ऐसे एक नोबल किंग जो है आज उस राज्य को छोड़ करके जा रहे हैं. तो कहते हैं द ओल्ड ऑर्डर चेंज हीलिंग प्लेस टू न्यू, यानी पुराने नियम और कानून नए स्थान को पा करके, नए समय को पा करके बदल जाते हैं. इसमें ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं, ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है. एंड गॉड फुलफिल्स हिमसेल्फ इन मेनी वेज. और देखिएगा किंग आर्थर ने कैसे समझाया, कहा कि इस होल यूनिवर्स का क्रिएटर जो है गॉड होता है और इस होल यूनिवर्स का रूलर भी गॉड होता है. यानी इस में पूरे ब्रह्मांड को बनाने वाले ईश्वर हैं और पूरे ब्रह्मांड का संचालन करने वाले भी ईश्वर हैं. तो ईश्वर जैसा चाहते वैसा इस संसार में करते हैं. फुलफिल्स हिमसेल्फ इन मेनी वे. फुलफिल मीन्स होता है सेटिस्फाई हो जाना. यानी ईश्वर जो है इस संसार में रहते हुए अपने क्रियाकलापों को, अपने कार्यों को मेनी
हमसे करवाता है अर्थात इस पूरे संसार को चलाने की जिम्मेदारी ईश्वर की है। उन्होंने पूरे यूनिवर्स को बनाया है और बनाने के बाद इसका संचालन कैसे करना है इसके बारे में उनका पूरा दायित्व है। तो मेनी वे मीन्स द गॉड फॉलो द डिफरेंट वे फॉर मेकिंग द यूनिवर्स गोइंग द वेरी इजी। ईश्वर जो है संसार को सही ढंग से चलने के लिए भिन्न प्रकार के नियमों और कानूनों का पालन करता है क्योंकि परिवर्तन प्रकृति का शाश्वत नियम है। हर कोई वस्तु जो यहाँ पर है उसको एक दिन नष्ट हो जाना है, इसलिए इस परिवर्तन के बारे में सोच करके परेशान होने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि परिवर्तन होना तो मस्ट है, निश्चित है। और परिवर्तन कैसे करवाना है ईश्वर का दायित्व होता है, वो भिन्न भिन्न प्रकार के तरीके से वो उसको परिवर्तन को अपना आकार देता है। यानी कि संसार में घटित होने वाली हर घटनाएं जो है ईश्वर के अधीन है, वो जैसे चाहे जिस माध्यम से चाहे उस घटना को करवा करके परिवर्तन ला देता है। इसके बारे में सोच करके परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। लेस्ट वन गुड कस्टम शुड करप्ट द वर्ल्ड। और देखिए कि क्या समझाते हैं, सपोज करो अगर आज से 20 साल पहले 25 साल पहले जो नियम और कानून बन गया था तब समय कुछ और था, समाज कुछ और था, हमारा डेवलपमेंट कुछ और था, लेकिन 20 साल बाद हम कहाँ पहुँच गए हैं। तो समय की मांग के अनुसार हमें 20 साल पहले बनाए गए नियमों और कानूनों को लेकर के नहीं चलना है। लेस्ट वन गुड कस्टम शुड करप्ट द वर्ल्ड। क्यों? क्योंकि आज से 20 साल पहले बना हुआ कोई भी कस्टम माने रीति रिवाज, कोई भी कानून ऐसा हो सकता है जो कि अगर हम आज के इस परिवर्तनशील समय में करते हैं, फॉलो करते हैं उसको, तो इट मे बी द काज ऑफ द डिस्ट्रक्शन, हो सकता है वो हमारे विनाश का कारण बन जाए। यानी कि राजा के कहने का मतलब यह कि परिवर्तन तो प्रकृति का शाश्वत नियम है। आज से 10 साल पहले, 5 साल पहले, 20 साल पहले जो भी कानून होता है सब अलग अलग होता है। जैसे हमारे समय की मांग होती है उसके अकॉर्डिंग हम अपने आप को उस समय के अकॉर्डिंग एडजस्ट करते हैं। तो आज से 20 साल पहले बना हुआ कानून हो सकता है बहुत अच्छा रहा हो उस समय के लिए और उससे सारे लोग खुश थे, लेकिन यदि हम प्रेजेंट टाइम में उसको फॉलो करते हैं तो हो सकता है शुद्ध करप्ट द वर्ल्ड, वो पूरे संसार को भी नष्ट कर दे। इसलिए जिसको कहते हैं कि लकीर के फकीर नहीं होना चाहिए, पुरानी बातों को लेकर के उसी पर अडिग नहीं होना चाहिए बल्कि समय की मांग के अनुसार अपने आप को चेंज कर लेना चाहिए। हमको दायित्व है और कहते हैं कि आप अपने आप को संतुष्ट रखो, अपने मन में विश्वास रखो कि जो होगा अच्छा होगा, जो हो रहा वो भी अच्छा हो रहा है। वाट कम्फोर्ट इज इन मी, और कहते हैं कि मेरे अंदर क्या है, मेरे अंदर ऐसा कुछ नहीं है जो मेरे लिए इतना तुम परेशान हो। वाट कम्फोर्ट इन मी, यानी यार मेरे अंदर ऐसा क्या है जो मेरे लिए तुम इतना रो करके परेशान हो, मेरे जाने पर इतना दुखी हो। तो कहते हैं अपने आप को संतुष्ट रखो, मेरे अंदर उस संतुष्टि को मत ढूंढो। संतुष्टि आपके अपने दिल में है, वो सेटिस्फैक्शन आप अपने हृदय में देखिए, मेरे रहने से अपने उस सेटिस्फैक्शन को मत देखो। आई हैव लिव्ड माई लाइफ, और क्या कहते हैं आई हैव लिव्ड माई लाइफ, मैंने तो अपना जीवन जी लिया,